ये देखो, ये है वो जगह जहाँ पे चीजें डबल होती हैं। दोस्तों, ये मौलवी कहता है यहाँ चीजें डबल होती हैं। तभी यह बंदा कहता है ऐसा कैसे संभव है। तब ये मौलवी कहता है मैं अपने भाई को डबल करूंगा, और दीवार पर बैठा देता है और आंखें बंद करके गिनती गिनने लगता है। जैसे ही गिनती पूरी हो जाती है तैसे ही उसका भाई डबल हो जाता है। ये सब कुछ यह बंदा देख रहा होता है। तब ये कहता है ऐसा कैसे हो सकता है, चीजें डबल कैसे हो सकती हैं। तभी ये दीवार के पास आता है और अपना मोबाइल धरकर आंखें बंद करके गिनती गिनने लगता है। जैसे ही गिनती पूरी हो जाती है तो उसके मोबाइल 2 हो जाते हैं। फिर दोबारा पैसे को रखता है और उसके पैसे भी डबल हो जाते हैं। अब जो इस बंदे के साथ हुआ उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉर्ट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आए। ये बंदा मोबाइल, पैसा, कपड़े, जूते सब कुछ रख देता है और आंखें बंद करके गिनती गिनने लगता है। जैसे ही गिनती पूरी हो जाती है और उसका सारा कुछ गायब हो जाता है, तभी ये बंदा रोने लगता है। तब कहता है ये क्या हुआ, मेरे सारे मोबाइल, पैसे, कपड़े कहाँ गए।